जो है ना ये पीस लिया था, ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा। इसमें के बजट के मुताबिक भी ये बेच सकते हैं। फिलहाल तो मेरे पास इसके अंदर ये देखिए रंग लग जाता है। इसके अंदर छोटे ऑयल लेके इस कैन को जो है ना आप लोगों ने इस्तेमाल करना है। यहाँ पर मैंने अपने लिए फ्रूट बास्केट ली है जो ना सिर्फ सेहतमंद है बल्कि घर के बजट के मुताबिक भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। मुज़म्मिल भी बिल्कुल ठीक ठाक है। ये जो आप लोग देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत सा प्यारा सा मैंने यहाँ पर लिया है बास्केट, जो कि आज मैं रिवील कर रही हूँ आप लोग के सामने ही। मैंने इसकी अनबॉक्सिंग की है। इसके ये व्हील्स हैं और इसको क्या करेंगे कि नीचे इसके व्हील्स को लगाएंगे और आप लोग को दिखाएंगे कि ये कितना खूबसूरत सा जो है ना बास्केट है। काफ़ी दिनों से मैं इसके चक्कर में थी कि मैं ये लूँगी, लेकिन मैं हमेशा जो है ना इसी तरीके से अपनी चीज़ को चूज़ करती हूँ और फिर मैं उसको आराम से लेती हूँ। जैसे कि मैं अपने बजट को देख के थोड़े थोड़े करके जो मेरे पास महीने के पैसे होते हैं उसमें से रखती जाती हूँ और फिर मैं ऐसी एक चीज़ ले लेती हूँ। मैं बहुत ही कम चीज़ों पे खर्च करती हूँ, लेकिन वही चीज़ हमेशा लेती हूँ जो कि मेरी ज़रूरत के लिए मुफीद भी हो और मेरे काम भी आ सके। और वैसे फ़जूल में अगर मैं पैसों को ज़ाया करूं तो वो मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। इस तरीके से देख सकते हैं इसके 5 जो है ना हिस्से हैं। ऊपर हम लोग इसको इस तरीके से कहीं पे भी रखेंगे ये बुरा भी नहीं लगेगा। और हमारे फ्रूट हो गए, सब्जियां हो गई, या फिर इसके अंदर हम लोग मिसाले वगैरह भी रख सकते हैं तो हमारे सेफ़ रहेंगे। मतलब है कि खुले नहीं रहेंगे और इसको हवा भी पास होती रहेगी, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी जो पूरी बास्केट है ना ये बिल्कुल हल्की फुल्की देख सकते हैं। इसके बहुत ही ईजिली हम लोग इसको कहीं पे भी मूव कर सकते हैं, ले जा सकते हैं। और ये सफाई में भी बहुत ही ज़बरदस्त और आसान है। ऊपर हम लोग इस तरीके से बाउल वगैरह भी रख सकते हैं। इसके ऊपर हम लोग डेकोरेशन कोई पीस भी रख सकते हैं। और ये बहुत ही स्मूदी देखे, इसके टायर व्हील जो है ना चल रहे हैं। यहाँ पे इसको हम लोग इस तरीके से फ्रूट वगैरह इसमें रख सकते हैं। फ़िलहाल तो मेरे पास ये थोड़े से फ्रूट है, इसको मैं रखूँगी। और ख़ास करके सर्दियों में हम लोग फ्रिज में फ्रूट वगैरह नहीं रखते हैं, क्योंकि ठंडे हो जाते हैं और फिर बच्चे भी नहीं खा सकते और हम लोग भी, तो हम लोग बाहर ही रखते हैं। बाहर अगर रखते हैं उस पर या तो मक्खियाँ बैठती हैं या मच्छर बैठते हैं या काकरोच वगैरह का ख़तरा होता है, चिपली वगैरह का। इसके अंदर ये देखें कितने अच्छे तरीके से हमारे फ्रूट सब्जियाँ सेफ़ भी रहेंगी। या थोड़े से आलू मैंने रख लिए और इसके अंदर नीचे एक टोकरी अभी फ़िलहाल खाली है, उसमें भी हम लोग प्याज रख सकते हैं, लहसुन रख सकते हैं। और ये मैंने छोटा सा एक डेकोरेशन जो है ना ये पीस लिया था, ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा। इसमें काफ़ी कलर चेंज हो सकते हैं, तो ये इसको भी हम लोग रख सकते हैं। इतना महंगा भी नहीं था, मेरे ख्याल से मैंने 100 या 150 रुपये का लिया था। खास चीज़ें इतनी महंगी नहीं होती हैं, लेकिन खूबसूरती में बहुत ही अच्छी लग रही थी। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यह बुरा भी नहीं लग रहा और इसके अंदर हमारी काफ़ी सारी चीज़ें भी आ सकती हैं। यहाँ पे हमेशा किचन को इसी तरीके से नीट एंड क्लीन रखती हूँ, क्योंकि ये हमारे सेहत के लिए बहुत ही बुरा होता है अगर हमारा किचन गंदा हो या वॉशरूम गंदा हो। बेडरूम वगैरह भी होता है, लेकिन किचन हमारा बिल्कुल जो है ना अगर गंदा हो तो फिर हमारे खाने पीने में जम्स वगैरह लगने में या फिर हम लोगों को बीमार होने में देर नहीं लगती। तो यहाँ पे ये बोतल भी मैंने ली थी मुजम्मिल के लिए, वाटर बोतल स्कूल के लिए ली थी। यहाँ पे आज मैं आप लोग के साथ ये क्लीन करना भी सिखाऊंगी कि ये इसको इस तरीके से अगर जिन जिन के जार हैं ना तो इसको हम लोग किस तरीके से क्लीन कर सकते हैं। और बहुत इजी तरीका है। यहाँ पे एक आप लोग देख सकते हैं नीचे की तरफ एक स्क्रू लगा हुआ है। अगर इसको कुछ दिनों बाद हम लोग इस तरीके से साफ़ नहीं करते ना तो इसके ऊपर जंग लग जाता है। इसके अंदर छोटे छोटे से देखे व्हील्स अंदर छोटे छोटे लगे हुए होते हैं। तो इस तरीके से मैंने ले लिया था और इसको मैंने अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है। मैंने क्या करना है, यहाँ पे ये देखें मशीन का ऑयल लेके इसके अंदर अच्छे तरीके से लगा लेना है। इसके अंदर जो है ना से बीट से लगे होते हैं जो कि मूव करते हैं, तो उस वो अगर जंग पकड़ लेते हैं ना तो अच्छे तरीके से जो है ना राउंड में नहीं चल रहे होते हैं जैसे कि व्हील की तरह। तो यहाँ पे मैंने ऑयल लगा के छोड़ दिया था थोड़ी देर के लिए। और यहाँ पे मैं हमेशा जो है ना बर्तन धोते हुए यहाँ पे कोई ना कोई कपड़ा ज़रूर बिछाती हूँ, जिससे हमारे सामने कपड़े गीले नहीं होते। आप लोग के साथ हमेशा यही शेयर करती हूँ, जब भी बर्तन धोएं तो यहाँ पर कोई ना कोई इस तरीके से कपड़ा बिछा लिया करें। इससे एक तो ये होता है कि हमारे कपड़े वगैरह गीले नहीं होते, क्योंकि आजकल सर्दियाँ चल रही हैं तो अगर हमारे कपड़े गीले होंगे तो हम बीमार भी पड़ सकते हैं। दूसरी बात यह है कि इसके नीचे जो कैबिनेट होते हैं ना वो भी ख़राब नहीं होते हैं। उसके ऊपर अगर पानी पड़ेगा तो वो दीमक उनको लग जाएगी या फिर वो ख़राब हो जाएंगे। मतलब उसके जो जितने भी कैबिनेट है वो ख़राब हो जाएंगे और फिर हमें दोबारा से लगाने पड़ेंगे, या फिर काकरोच वगैरह अंदर होने का भी खदशा होता है हर वक्त अगर यहाँ पे नमी वगैरह पड़ेगी। यहाँ पे मैं हमेशा कप्स को जो है ना ब्रश के साथ ज़रूर इसके हैंडल वगैरह साफ़ करती हूँ। गिलास
देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से साफ़ होते हैं। जब भी आप लोगों को इस तरीके से डिज़ाइन वाले बर्तन लगे ना कि डिज़ाइन है उसमें, तो उसको ज़रूर जो है ना कोई ब्रश वगैरह से साफ़ कर लिया करें। हमेशा जो है ना इन जार को धो के गर्म पानी से और इसके अंदर सिरका डालें, सोडा डालें और इसको थोड़ी देर के लिए डिप करके छोड़ दें। मैंने इसको डिप करके छोड़ दिया था और मैं इसको धो लूँगी। साथ ही में मुझे नज़र आया कि ये जो है कैन जो इसमें डालते हैं ना कूलर नुमा, तो इसको भी मैंने साफ़ कर लेना है, क्योंकि इसको मैं जब भी कैन डालती हूँ मैं इसको धो लेती हूँ। लेकिन अभी मुझे इसमें छींटे नज़र आई तो मैंने उसको भी धो लिया था। ये छोटे छोटे टिप और ट्रिक और हैबिट हम लोग अपना के अपनी लाइफ को आसान और खुशगवार बनाते हैं। जब हम लोग ये कर लेते हैं ना तो हम लोग बहुत ही पुरसुकून और ज़बरदस्त ज़िंदगी गुजारते हैं, क्योंकि काफ़ी हद तक हमारे बच्चे और हम लोग बीमारियों से भी सेफ़ रहते हैं। और दूसरी बात यह है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। जब हम लोग सफाई कर लेते हैं हमारा दिल बहुत ही मुतमईन होता है। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है, सुकून होता है जब हमारा किचन हो गया, घर हो गया, बेडरूम हो गया या कोई भी हिस्सा जो है ना नीट एंड क्लीन होता है। इस तरीके से हर रात सोने से पहले अगले दिन का प्लान बनाया करें और अपने किचन को साफ़ रखें, क्योंकि साफ़ सुथरा माहौल आपके जहन को सुकून रखता है। हमेशा अपनी चीज़ों को दोबारा इस्तेमाल करने की कोशिश करें। ये आदत ना सिर्फ आपके पैसे बचाता है बल्कि आपको क्रिएटिव बनाता है। तो यहाँ पे मैं आप लोग देखा मैंने किस तरीके से अपने बर्तन धोए। बर्तन धोने के बाद कभी भी मैं स्पंज वगैरह को इग्नोर नहीं करती हूँ। अपने सिंक वगैरह को भी अच्छे तरीके से नीट एंड क्लीन रखती हूँ, क्योंकि अगर इसमें वो हो गंदा होगा ना तो इसके सिंक की जाली वगैरह, तो इससे हम लोगों को जम्स वगैरह भी लगने का ख़तरा होता है। और दूसरी बात यह है कि काकरोच वगैरह या चिपलियाँ वगैरह भी किचन में पड़ सकती हैं, जो कि बहुत ही बुरी होती है हमारी सेहत के लिए। यहाँ पे हमारा देख सकते हैं इस कपड़े की वजह से कितने अच्छे तरीके से ये काउंटर वगैरह बिल्कुल साफ़ रहता है। और इसको अभी मैं धो के इस कपड़े को भी बिछा लूँगी। हमेशा इसको मैं सुखा के रखती हूँ, मतलब है कि काम करने के बाद इसको ड्राई कर लूँगी। तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा मैं आ गई थी और मेरे जो है ना ये सारे जो जितने भी मैंने जार वगैरह को धो के इसको धूप पे सुखाएं या फिर खुली हवा में सुखा के ये जब ड्राई हो जाए तो तब इसको जो है ना आप लोगों ने इस्तेमाल करना है। इसकी गरारियों को देखें मैंने अच्छे तरीके से 2-3 दफ़ा मशीन का ऑयल लगा लिया था और ये अब बिल्कुल साफ़ हो गए। कभी इसके ऊपर ज़रा बराबर भी जंग नहीं लगा है, क्योंकि मैं इसको हमेशा इसी तरीके से साफ़ करती हूँ। हर चीज़ केयर मांगती है। जब हम लोग ये छोटी छोटी चीज़ों को केयर करते हैं तो हमारे पैसों की भी बचत होती है और हमारी लाइफ भी आसान हो जाती है, क्योंकि महंगाई में हम लोग ये अगर छोटी छोटी चीज़ें बार बार लेते हैं तो हमारा बहुत ज़्यादा ख़र्चा भी हो जाता है और हमारा टाइम भी जो है ना काफ़ी ख़र्च होता है, क्योंकि हम जाते हैं और फिर इस चीज़ों को लाते हैं। बल्कि मैं तो बहुत ही कम ऐसी चीज़ों को लेती हूँ, लेकिन वही चीज़ें ज़्यादा लेती हूँ जो कि मेरे काम आ रही होती है और अच्छी भी लग रही होती है। मैं अपने किचन को, घर को बहुत सिंपल और सादा सा रखती हूँ। जितना सादा होगा और जितनी कम चीज़ें होंगी तो हमारा घर बहुत जल्दी हम लोग उसको क्लीन भी कर सकते हैं और अच्छा भी लगता है, साफ़ सुथरी सी चीज़ें और ज़रूरत वाली चीज़ें। तो यहाँ पे मैंने खोपरे का ऑयल ले लेना है और जार के ऊपर लगाना है, अंदर बिल्कुल भी नहीं लगाना। मशीन का ऑयल तो जार के करीब भी नहीं लेकर जाएं, क्योंकि उसमें फिर हो सकता है आप लोग मिसाले डालें और उसके अंदर फिर जायका आए। तो यहाँ पे मैंने खोपरे का ऑयल इसके ऊपर लगा लिया था और यहाँ पे मैंने इसकी गरारियाँ वगैरह अब फिट कर लेनी है और यह हमारे जार बिल्कुल से सही से साफ़ सुथरे हो गए और हम लोग सेटिस्फाई हो गए। 1 महीने तक अगर इसको हम लोग बस ऊपर ऊपर से साफ़ करेंगे, डीपली हम लोगों ने इसको इस तरीके से क्लीन कर लेना है, अपने पैसों की भी बचत कर लेनी है और अपने घर को भी साफ़ सुथरा क्लीन रखना है। हर चीज़ की केयर किया करें, अपने किचन को, अपने घर का, अपने आप को भी ज़रूर टाइम दिया करें और खुशगवार लाइफ गुजारा करें। अपने लिए वो चीज़ ज़रूर ज़िंदगी में अपनाया करें जिससे आप लोग हमेशा खुशी महसूस करें और अल्लाह ताला की इबादत वगैरह को कभी भी इग्नोर ना करें। अल्लाह ताला से ढेर सारी दुआएं भी मांगा करें, नमाज और अस्कार भी ज़रूर पढ़ा करें, थोड़ा सा कुरान पाक के लिए भी टाइम निकाला करें और अपने कुरान पाक को पढ़ा करें। पूरा कुरान पाक जो है ना हमारे लिए हिदायत भी है और शिफा भी है। तो यहाँ पे आप लोग यहाँ पे काम करते करते भी कोई ना कोई अस्कार ज़रूर पढ़ा करें, इससे घर में भी बरकत होगी, किचन में भी, और आप लोगों की स्किन वगैरह भी फ्रेश रहेंगे, जहन भी फ्रेश रहेंगे और दिल भी फ्रेश रहेंगे। यहाँ पे हमारे सारे जार जो है ना बिल्कुल ड्राई हो गए थे, ये अब तैयार हैं। इसमें हम लोग मिसाले डाल सकते हैं और ऊपर से अच्छे तरीके से बंद करेंगे तो हमारे मिसाले बिल्कुल भी फंगस वगैरह नहीं पकड़ेंगे और कुछ दिनों बाद इसको इसी तरीके से डीप क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी होता है हमारे सेहत के लिए भी और हमारे देखने में भी ये अच्छे लगते हैं।
तो आज मैं आप लोग के साथ जो फ्रूट बास्केट जो शेयर किया था ना, ये हमारी सेहत के लिए भी एक बेहतरीन इजाफ़ा है। कोशिश करें कि हमेशा ताज़ा फल खाने की आदत डालें। ये ना सिर्फ आपको सेहतमंद रखेगा बल्कि आपके बच्चों को भी फ्रूट खाने की आदत डालेगा। तो व्यूअर्स, आज के व्लॉग में हमने देखा कि कैसे बजट में रहते हुए चीज़ें ख़रीदी जा सकती हैं, किचन साफ़ सुथरा रखना कितना ज़रूरी है और कुछ बेहतरीन आदत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा कैसे बनाया जा सकता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये टिप्स पसंद आए होंगे। अगर पसंद है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते जाइएगा। ढेर सारी दुआएं सब देखने वालों के लिए। फिर मिलूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।